नमस्ते। रिजल्ट इन 10 मिनट्स, बिलीव नहीं होता ना, करके देखिएगा। हिचकी जब आती है, हिकअप्स जब होते हैं तो बड़े बड़े काम या बड़े बड़े इंसान झुक जाते हैं, वीक हो जाते हैं। सो बच्चों को भी अगर हिचकी आती है और आप एकदम से उनकी हिचकी को बंद करना चाहें तो ये ट्रिक आजमा के देखिएगा। प्रूवन है, साइंटिफिक है। आप किसी की हेल्प से अपने दोनों कान बंद कर लीजिए अच्छे से और फिर उसके बाद आप एक गिलास पानी पीजिए। ऐसा करने से जो वेगस नर्व है वो स्टिमुलेट हो जाती है, अलर्ट हो जाती है और हमारे ब्रेन में जो डायफ्राम है उसको एक सिग्नल भेजती है, एक ऐसा सिग्नल भेजती है जिससे हिचकी जो कि हमारे ब्रेन के मांसपेशियों की वजह से है वो बंद कर देती है। तो देखा कितना ईजी था और हम लोग हिकअप से कितना परेशान रहते हैं।